देखा था। एक छोटा सा कीड़ा पंछी से लड़ रहा है। एक चिड़िया और मैंटिस की जंग। चाहे कुछ भी कर ले, जीत तो चिड़िया की ही होगी। हाँ? ये क्या? आखिर ये कैसे हो सकता है? यामिन चौंक गया जब उसने देखा कि एक मैंटिस ने चिड़िया को हरा दिया था। इतना छोटा होने के बावजूद ये जीत गया। क्या ऐसे? या फिर शायद ऐसे? उसने दो मैंटिस को एक पिंजरे में रखा और उन्हें लड़ते हुए देखा, और फिर उनके लड़ने के तरीके और अलग-अलग पैंतरों को सीखने लगा। वक्त बीतता गया और वो मार्शल आर्ट का एक स्टाइल बन गया। इसी फॉर्म को कहा जाता है